हाय फ्रेंड्स, मैं मनीष। स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ ऑडी Q7 के बारे में। तो इस कार में जो प्रॉब्लम है, कार के जो ओनर हैं उन्होंने मुझे बताया हुआ है, इस कार के अंदर लेफ्ट साइड में जो व्हील में कोई नॉइज आती है, यानी कुछ लोहे से लोहा जो टच होता है उस टाइप की कुछ एक अलग से आवाज़ बनती है इस कार में जब भी एक कार 10 की स्पीड से ऊपर जाती है। तो अभी मैं उस प्रॉब्लम को डिटेक्ट करने वाला हूँ, क्या प्रॉब्लम है और क्या इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो आज के इस वीडियो में आपको शो करने वाला हूँ किस तरीके से हम प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। तो ये कार हमारे पास आई हुई है मुंबई महाराष्ट्र से, और ये हमारे सब्सक्राइबर हैं। जैसे मैं इनकी गाड़ी में रास्ते में कहीं प्रॉब्लम भी आ गई तो उन्होंने सोचा कि आज मुझसे मुलाकात भी कर लेते हैं और अपनी जो गाड़ी है वो उसको भी रिपेयर करा लेते हैं। तो आज के इस वीडियो में करने वाला हूँ इनकी इस कार की प्रॉब्लम को फिक्स। तो इनकी जो कार है वो है ऑडी Q7, और सबसे अच्छी जो बात है इस कार के लिए जो कॉम्बिनेशन जो मैच हुआ है वो है कार का नाम ऑडी Q7, कार का रजिस्ट्रेशन नंबर 777 और कार का जो किलोमीटर है वो है 510.7। ओके, तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो इसमें मैं प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने वाला हूँ। उसके लेफ्ट साइड के व्हील में जो आवाज़ आ रही है, यानी कि नॉइज आ रही है 10 की स्पीड से ऊपर चलने के बाद एक अलग सी नॉइज आती है लोहे से लोहा टच होने की, तो वो मैंने अभी चेक कर लिया है। लेकिन अभी मैं और इसको प्रॉपर खोल के देखने वाला हूँ किस वजह से ये आवाज़ है, क्योंकि बेसिकली Q7 में सबसे ज़्यादा जो शॉक एब्जॉर्बर की फ्लैंज होती है वो सबसे ज़्यादा बैंड होती है। तो मुझे भी जो आइडिया लग रहा है वो वही हो सकता है, मे भी पॉसिबल, मैं कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन वो खोलने के बाद ही मैं कंफर्म होगा। लेकिन ज़्यादातर जो Q7 में प्रॉब्लम आती है वो एक गहरे गड्ढे में जाने की वजह से इसकी शॉक एब्जॉर्बर की जो फ्लैंज है वो बैंड हो जाती है। तो उस प्रॉब्लम को हम दूर करेंगे। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कीजिए। और आप हमें अब फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा पेज है मनीष कार टेक्नोलॉजी के नाम से, आप हमारे पेज को भी फॉलो कीजिए। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट। तो ये कार है ऑडी Q7। तो ये कार है ऑडी Q7, और अभी मैं खोलने वाला हूँ उसका लेफ्ट साइड की व्हील, क्योंकि टेस्ट ड्राइव लेने के बाद में मैंने नोटिस किया इस कार के लेफ्ट साइड व्हील पर जो स्टीयरिंग में वाइब्रेशन महसूस हो रहा था वो किस वजह से है। तो अभी हमने कार को वर्कशॉप मोड पे लगाया हुआ है, यानी कि इसको सर्विस पोजीशन पर ऑन किया हुआ है। ओके, तो इन जो भी कार में एयरमेटिक यानी कि एयर सस्पेंशन होता है उसमें आपको इसको वर्कशॉप मोड में लगाना होता है। इसको वर्कशॉप मोड इनेबल करने के लिए इसका स्पेशल टूल आपको यूज करना होता है, क्योंकि वो होता है स्कैनर से। ओके, तो अभी हम खोल रहे हैं इसका लेफ्ट साइड का फ्रंट व्हील, और फ्रंट व्हील खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से इस साइड इसमें जो आवाज़ आ रही है, जो वाइब्रेशन बन रहा है गाड़ी के अंदर वो क्यों बन रहा है और किस वजह से बन रहा है। ओके, तो ये अभी हमने इस तरीके से इसका जो व्हील है उसको हटा देते हैं। तो जो इसकी जैकिंग पॉइंट की जो लोकेशन है हम इस जगह पर यहाँ पर माउंट करेंगे, इस जगह से। ओके, इस जगह पर। और ये है इसका फ्रंट सस्पेंशन। तो इस साइड है ये इसका ब्रेक कैलिपर, ये है इसका शॉक एब्जॉर्बर, ये है इसका अपर लिंक सस्पेंशन आर्म, और इस साइड है इसका लोअर आर्म। तो ये आप देख सकते हैं, ये है इसका फ्रंट एक्सल, और शॉक एब्जॉर्बर की जो माउंट है, इस माउंट पर ये देखिए इस तरीके से ये टच होकर के चल रहा है इसका फ्रंट एक्सल। तो इसकी वजह से जो वाइब्रेशन है वो मेनली इसी प्रॉब्लम की वजह से इस कार के अंदर आ रहा है। और साथ ही साथ इसके सस्पेंशन की बुशेज वगैरह हैं वो भी काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, ये देखिए बिल्कुल ख़राब है ये बुश। ओके, तो अभी हम रिप्लेस करेंगे इनके सभी। तो बेसिकली अभी हम जो इसके सस्पेंशन के बुश है वो अभी हम रिप्लेस नहीं करने वाले हैं। ओनली जो प्रॉब्लम अभी हम सॉर्ट आउट करेंगे इस सस्पेंशन में, जो इसके शॉक एब्जॉर्बर की प्लेट है इसको जो टच हो रही है इस ड्राइव शाफ्ट से, यानी कि इसके फ्रंट एक्सल से, इस प्रॉब्लम को अभी हम सॉर्ट आउट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसकी जो प्लेट है ये इस तरीके से बैंड हो चुकी है, यानी कि एक लोड पर आने की वजह से या किसी गहरे गड्ढे में जाने की वजह से। तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए हम खोलेंगे इसका फ्रंट शॉक एब्जॉर्बर। तो ये इस जगह पर आपको इसका जो एयरमेटिक पाइप है इस पाइप को खोलना होता है, इसका अपर लिंक आर्म है इसको खोलना होगा। और साथ ही साथ आपको इन जगह से ये 3 बोल्ट दिए हुए हैं इसके ऊपर की साइड में, ये बोल्ट आपको खोलने होते हैं। तो उसके लिए अब हम निकालेंगे इसका एंटी लॉकिंग ब्रेकिंग सिस्टम, ABS सेंसर और इसके कुछ व्हील स्पीड सेंसर, और खोलेंगे हम इसका फ्रंट बोनेट। शॉक एब्जॉर्बर खोलने के लिए अभी हमने खोला हुआ है इसका ये सामने से इसका फ्रंट बोनेट। तो इस जगह पर होते हैं इसके शॉक एब्जॉर्बर के कुछ बोल्ट, जो कि आप ये देख सकते हैं नीचे की लोकेशन पर इस जगह पर ये इसके बोल्ट जो है वो माउंट किए गए हैं। तो इन सभी बोल्टों को अभी हम खोलेंगे और निकालेंगे इसके शॉक एब्जॉर्बर को बाहर। ओके, तो खोलते हैं इसके फ्रंट शॉक एब्जॉर्बर जो कि है लेफ़्ट साइड। तो जो मेन प्रॉब्लम है वो इस जो ड्राइव शाफ्ट है ये शॉक एब्जॉर्बर से टच हो रही है, इसकी वजह से इस कार के अंदर जो वाइब्रेशन है वो आ रहा है। और साथ ही साथ जो प्रॉब्लम है आवाज़ के लिए वो प्रॉब्लम इसी की वजह से है। तो ये कुछ टाइम बाद ही अगर ये कार इस तरीके से चलती रहती तो ये कार आप देख सकते हैं ब्रेक डाउन हो सकती थी, क्योंकि ड्राइव शाफ्ट से टच होने के बाद में ये इस जगह से टच हो रहा था, घिस करके चल रहा था। ओके, तो इस प्रॉब्लम को अभी हम सॉर्ट आउट कर रहे हैं। तो फाइनली अभी हमने खोला हुआ है इस साइड का लेफ्ट साइड इसमें शॉक एब्जॉर्बर। तो ये है इसका एयर सस्पेंशन शॉक एब्जॉर्बर, तो ये है इस साइड इसका पार्ट नंबर, और ये है इसका शॉक एब्जॉर्बर। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, ये आप देख सकते हैं इस साइड जो इसकी फ्लैंज है ये एक तरीके से बैंड हो चुकी है इसके राइट साइड में। तो अभी हम इसको
बेसिकली इस तरीके से टेस्ट कर रही है। देखिए इस तरीके से यहाँ काफ़ी गैप है इस जगह पर। ओके, तो ये गैप हमें एक तरीके से इसमें ख़त्म करना होगा, यानी कि जो इसमें ये तकरीबन एक ये 1.5 इंची का जो गैप है, इस गैप को हम ख़त्म करेंगे। तो इस फ्लैंज को हम करेंगे इस साइड। तो इसको करने के लिए हमें जाना होगा प्रेस मशीन पे। तो इस प्रेस मशीन से हम इस फ्लैंज को एक तरीके से सीधा करेंगे, क्योंकि एक गहरे गड्ढे में जाने की वजह से इसकी फ्लैंज है टेढ़ी हो चुकी है। ओके, तो करते हैं इसको रिपेयर। ये आप देख सकते हैं। और इस साइड इसमें फिटिंग है डैम्पिंग वाल। तो डैम्पिंग वाल बेसिकली इसमें जो शॉक एब्जॉर्बर के अंदर जो ऑयल होता है, उस ऑयल के जो प्रेशर होता है उसको कंट्रोल करता है। जब कभी भी गाड़ी हैवी गड्ढे में जाती है तो उसके टाइम पे जो शॉक एब्जॉर्बर है वो ख़राब ना हो, लीकेज ना हो, उस डैम्पिंग को कंट्रोल करता है ये डैम्पिंग वाल। तो ये फ्लैंज आप देख सकते हैं काफ़ी टेढ़ी हो चुकी है। तो इस फ्लैंज को हमें सीधा करना होगा। ओके, तो अभी हम इस फ्लैंज को सीधा करेंगे बिल्कुल इस तरीके से, जैसे कि ये प्लेट है इस जगह पर। तो इस तरीके से ये वाली जो फ्लैंज है ये हमें लेके आनी है इस साइड, और ये वाली जो फ्लैंज है ये हमें लेके आनी है इस साइड। तो ये देखिए काफ़ी गैप है इसके अंदर। ये जैसे इस तरीके से हमने इसमें स्क्रू ड्राइवर लगाया हुआ इसको सीधा रखने के लिए। तो ये देखिए कितना गैप है। तो इस फ्लैंज को हम यहाँ तक लेके आएंगे, और जो ये वाली फ्लैंज है इस वाली फ्लैंज को हम यहाँ तक लेके आएंगे। ओके, तो ये वाली फ्लैंज यहाँ तक और ये यहाँ तक। तो इस तरीके से हमें ये सीधा करना है दोनों फ्लैंज को। तो करते हैं उसको रिपेयर। तो इसको अभी हमने लगाया हुआ है ये प्रेस मशीन के पास। ठीक है, और इस तरीके से हम इसको बैंड आ गया है इसको सीधा कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एक फ्लैंज में जो बेंड था वो प्रॉपर सीधा हो चुका है, लेकिन अभी इसका जो एंगल है वो अभी बेंड है। तो इसको भी हमें इस साइड सीधा करना है। तो ये आपको सीधा करते टाइम काफ़ी केयरफुल तरीके से करना होता है, क्योंकि इसमें डैम्पिंग वाल लगा हुआ है। तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना होता है। ये कोई भी वायर वगैरह इसमें नहीं कटना चाहिए इस तरीके से। तो इसी तरीके से हम इसको सीधा कर रहे हैं। दोनों फ्लैंज एकदम बिल्कुल सीधी हो गई है, लेकिन जो इसका फ्रंट का जो एरिया है इसको हम सीधा कर रहे हैं। ओके, तो ये प्रॉपर हो गया बिल्कुल। बिल्कुल सीधा। ओके, तो एकदम ये परफेक्टली हो गया है जैसा होना चाहिए जिस कंडीशन में। दो बैरिंग यहाँ पर हम इसको इस जगह पर हम इलेक्ट्रिक वेल्डिंग कराएंगे, और यहाँ पर ये जो एरिया इसका आप देख सकते हैं काफ़ी वीक हो गया है। इस साइड में जो इसका मेटल है काफ़ी कट गया है। तो इस साइड हम इसको यहाँ पर वेल्डिंग कराएंगे। और तो यहाँ पर अभी हमने जो इसका फ्लैंज था वो ये बिल्कुल एकदम प्रॉपर करके इसको लिया हुआ है, बिल्कुल सीधा कर दिया। और इस साइड हमने यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक वेल्डिंग थी उसको करा दिया है। तो जो वो इस तरीके से इसको हमने वेल्डिंग करा करके ले लिया। और जो पहले जो एक तरीके से जिसका एंगल था वो काफ़ी टेढ़ा था, तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से बिल्कुल सीधा हो चुका है। ये देखिए, ओके, दोनों साइड बिल्कुल मैच हो चुका है। और अभी हम इस सॉकर को फिटिंग करेंगे। तो इस सॉकर एब्जॉर्बर के ऊपर यहाँ पर हमें लगाना होता है इसके माउंट को, यानी कि इसके अपर लिंक आर्म माउंट को। तो ये है इसका अपर लिंक आर्म। तो ये आपको बेसिकली यहाँ 4 वोल्टों पे माउंट करना होता है इस जगह पर, इस तरीके से। ओके, तो इसके नीचे होता है इसका रबड़ का एक माउंट, और उसके नीचे होता है इसका
बेरिंग, जो कि शॉक एब्जॉर्बर बेरिंग जब भी आप स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो उसके साथ साथ वो रोटेट होता है। तो ये चारों बोल्टों को अभी हम टाइट कर देते हैं और इसी आर्म में फिटिंग होता है इसका अपर लिंग आर्म। तो इस साइड ये फिटिंग है इस तरीके से। तो इसका जो शॉक एब्जॉर्बर माउंट है इसको हम लगाएंगे कार के अंदर की साइड, यानी कि हमें जो इसके बोल्ट हैं वो हमें माउंट करने होते हैं इस जगह, इस लोकेशन पर। ओके, तो यहाँ पर हम इस शॉक एब्जॉर्बर को फंसाएंगे। तो ये आपको डॉटेड जो है ये इसको इस साइड यहाँ पर इसकी सेंटर होल है, इस जगह पर आपको फिक्स करनी होती है और एक इस साइड है। और तो जो पहले बुश काफ़ी टेढ़ा था वो इसी की वजह से बैंड हो रखा था इसके बीच में। ओके, तो सबसे पहले आपको इसका जो शॉकर है वो नीचे की साइड आपको फिक्स करना है, उसके बाद ही आपको ऊपर की साइड बोल्ट लगाना होता है। ये भाई लगा। तो ये इस तरीके से आपको इसके तीनों बोल्टों को लगा देना है। तो पहले बोल्ट की लोकेशन है वो इस जगह पर है, दूसरा बोल्ट इस जगह पर लोकेशन है, तीसरे की इस जगह पर लोकेशन है। ओके, लोकेशन है इस जगह पर है, तो उसकी पत्ती समझ लगाया ना। और ये दूसरा बोल्ट इस जगह पर फिटिंग होता है, और ये तीसरा बोल्ट है वो हिडन एरिया में इस जगह पर फिटिंग है, और जो थर्ड नंबर बोल्ट है वो इस जगह पर है। तो फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। ओके, तो टोटल आपको ये 3 बोल्ट खोलने होते हैं ऊपर की साइड। तो इस तरीके से आप इसके 3 बोल्ट खोल करके इसके सॉकर को नीचे डाउन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको मेन बोल्ट लगाना है इसके शॉक एब्जॉर्बर के लिए, और बाकी के आपको लगाने होते हैं इसके व्हील स्पीड सेंसर, ब्रेक पैड वेयर सेंसर और साथ ही साथ शॉकर डैम्पिंग वाल्व सेंसर। तो यहाँ पर हमने इसका जो अपर लिंग आर्म था वो इस जगह पर फिटिंग कर दिया है दोनों साइड से। ओके, तो इस जगह पर हम लगाएंगे इस एयरमेटिक पाइप को, यानी कि इसके एयर सस्पेंशन के एयर पाइप को। तो ये फील करता है इसके अंदर शॉक एब्जॉर्बर के अंदर एयर। ओके, तो इस जगह पर अभी हम सभी बोल्टों को टाइट कर रहे हैं। और यह है इसकी लेवल कंट्रोल लिंकेज। तो ये लेवल कंट्रोल लिंकेज जो है ये इस जगह पर फिटिंग है, और यहाँ पर हम इसका जो वायरिंग हार्नेस सॉकेट है इसको फिटिंग करेंगे। ओके, यहाँ पर अभी हम फिटिंग करेंगे इसकी स्टेबलाइजर लिंक रॉड, जो कि हमने इस जगह पर फिटिंग कर दिया है। और ये इसका बोल्ट इस तरीके से। तो पहले जो गैप था शॉक एब्जॉर्बर की अंदर की साइड, ये आप देख सकते हैं कितना काफ़ी डिफरेंट आ गया इसकी गैप के अंदर। ये देखिए, तो ये बिल्कुल पहले टच हो रहा था इसके शॉक एब्जॉर्बर की लिंकेज से, अब ये बिल्कुल दूर हो चुका है। अरे भैया, तो यहाँ पर अभी हमने जो इसका फ्रंट शॉक एब्जॉर्बर था इस जगह पर फिटिंग कर दिया, साइड फिटिंग कर दिया हमने इसका टायरॉड एंड। और यहाँ पर था इसका शॉक एब्जॉर्बर मेन बोल्ट, ये था इसका डैम्पर वायरिंग हार्नेस सॉकेट। इस साइड हमने फिटिंग कर दिया इसका ये लेवल सेंसर लिंकेज। ओके, और यहाँ पर ये है इसके ABS सेंसर और ब्रेक पैड वेयर सेंसर। और इस जगह पर आप देख सकते हैं जो पहले गैप था काफ़ी कम था, अब ये देखिए शॉकर और एक्सल के बीच जो गैप है काफ़ी सही तरीके से आ चुका है। तो जो प्रॉब्लम थी वो बेसिकली अभी दूर हो जाएगी। और कम्प्लीटली शॉकर पूरा फिटिंग होने के बाद अब फिटिंग करते हैं इसका टायर। सबसे बड़ी इस कार में जो मज़े की बात है वो है इसका किलोमीटर। आप देख सकते हैं 5x777। और ये कार भी है ऑडी Q7 और इस कार का जो नंबर है वो भी है 777। तो फाइनली फ्रेंड्स अभी हमने कार को कंप्लीट कर दिया। इसका जो फ्रंट लेफ्ट साइड का जो व्हील था उसको हमने लगा दिया है। ओके, और अभी हम इस कार को डायग्नोस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कार में अभी प्रेजेंट में मैंने अभी जो इसका इंजन है उसको ऑफ किया हुआ और कार को हम डायग्नोस कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो फोल्ड कोड है ये इस तरीके से शो कर रहे हैं इसके फोल्ड कोड। तो ये सभी फोल्ड कोड हैं। तो अभी हम आपको लेवल कंट्रोल में फोल्ड कोड को चेक करा देते हैं कैसे कैसे क्या क्या फोल्ड कोड है इसके अंदर। तो बेसिकली इसका जो एयर सस्पेंशन है वो भी परफेक्टली वर्क नहीं कर रहा है, जो कि मेरे को बताया हुआ है इस कार के जो ओनर हैं उन्होंने मेरे को ये बताया हुआ है प्रॉब्लम। तो ये एयर सस्पेंशन का जो काम है वो अभी मेरे पास सेकंड टाइम दोबारा से गाड़ी आएगी उसमें मैं करने वाला हूँ इस काम को। अभी प्रेजेंट में जो काम है मैंने जो अभी इसमें लेफ्ट साइड जो आवाज़ आ रही थी वो मैंने इसको दूर किया हुआ है इस प्रॉब्लम को। तो आप इसमें देख सकते हैं लीक इन सिस्टम डिटेक्ट। तो इसमें ये इस तरीके से कुछ प्रॉब्लम है। और जो प्रॉब्लम ये आई हुई है यहाँ पर आप इसका जो फोल्ड कोड किलोमीटर ये सब कुछ इसमें मेंशन करके दिया हुआ है। ये देखिए
टर्न ऑफ। ओवर टेम्परेचर भी जाता है इसका कंप्रेसर, काफ़ी टाइम तक इसका जो कंप्रेसर है वो चलता रहता है, तो ओवर टेम्परेचर की वजह से वो कंप्रेसर भी बंद हो जाता है। सस्पेंशन लेवल कंट्रोल, लोअर लिमिट एक्सीडेंट, यानी कि कभी कभी ये कार जो लेवल कंट्रोल है इसका सस्पेंशन का वो एकदम बिल्कुल ज़्यादा लोअर लिमिट से नीचे चली जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है वो कंट्रोल लिमिट, उसका भी ये फुल कोड इसमें आया हुआ है। सिग्नल फॉर लेवल कंट्रोल प्रेशर सेंसर। ओके, तो ये कुछ इस तरीके से इसमें जो फोल्ड कोड हैं ये हैं, ये देख सकते हैं आप, ये साइड है इसके फोल्ड कोड। ओके, तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, इसकी जो सारी DTC हैं इनको सभी को मैं क्लियर करूँगा, क्योंकि बेसिकली इसमें अभी काफ़ी फोल्ड कोड हैं। ऑटो HPAC, कैन गेटवे, HPAC रियर कंट्रोल, डोर कंट्रोल मॉड्यूल, डोर रियर, तो इन सभी को हम क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो DTC थे वो सभी क्लियर कर दिए हैं। ओके, और अभी आप देख सकते हैं आगे यहाँ पर हमने इसको लिफ्ट पे सिलेक्ट किया हुआ है, तो उसको करते हैं डन, गो बैक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लेवल कंट्रोल वगैरह जो भी इसमें फोल्ड कोड थे वो सब कुछ जा चुके हैं। अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कार के अंदर, बट इस कार में जो प्रॉब्लम है मेन, अभी ये सस्पेंशन की जो लाइट है वो इस समय हाईलाइट है, यानी कि वो ब्लिंक कर रही है। तो करते हैं एक बार इस कार को स्टार्ट, क्योंकि इस कार में जो लेवल है अभी जो एयर है वो काफ़ी कम है। तो जो एयरमेटिक है, जो इसका जो एयर सस्पेंशन है वो, उसमें जो लेफ्ट साइड का जो शॉक एब्जॉर्बर हमने खोला हुआ था उसके अंदर सारी एयर इसकी लीकेज हो चुकी है। तो अभी इसमें एयर भरने के साथ साथ जैसे आप देखेंगे यहाँ पर जो एरो है ये कम्प्लीटली अभी इस कार को ऊपर उठा रहा है। तो जैसे ही इसमें चारों सस्पेंशन में, यानी कि इसके चारों शॉक एब्जॉर्बर में जब एयर प्रेस हो जाएगी, अच्छे से इसमें एयर फिलिंग हो जाएगी, तो ये लाइट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी। तो यहाँ पर हम इसको कर देते हैं इस रिपोर्ट को यस। तो इस कार में जो प्रॉब्लम थी वो हमने प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर दिया है। तो अभी हम आपको चेक कराने वाले हैं इस कार के अंदर अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, यानी कि जो पहले इसका शॉक एब्जॉर्बर से जो एक्सेल जो टच हो रहा था वो टच तो नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली, काफ़ी गैप है इसके अंदर, अब कहीं भी कोई टच नहीं कर रहा है इसका जो शॉक एब्जॉर्बर इसके माउंट से। ओके, ये आप इस जगह से देख सकते हैं, अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमने उस एरिया को वेल्डिंग करा के लिया हुआ है जिससे कि वो मजबूत बना रहे, कहीं अगर कोई हैवी ब्रेकर या कोई रोड, कहीं गड्ढे वाली रोड ख़राब आती है तो उस जगह पर वो शॉक एब्जॉर्बर बेंड ना हो या टूट ना जाए, इसके लिए हमने इसको बेंड करा के लिया हुआ है। ये देखिए काफ़ी गैप है, ये आप देख सकते हैं, और ये इधर भी काफ़ी गैप है। परफेक्ट, जितना गैप होना चाहिए सेम उतना ही इसमें इस समय गैप है। ओके, तो जितना इसके राइट साइड में गैप है सेम उतना ही इसमें हमने लेफ्ट साइड भी गैप किया हुआ है। ओके, तो परफेक्टली ओके है, अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कार के अंदर। तो फाइनली फ्रेंड्स कार पूरी कंप्लीट है, कार में कैसी भी कोई वार्निंग लाइट नहीं है, और यहाँ पर जो लेवल कंट्रोल में जो फोल्ड कोड था वो भी नो फोल्ड कोड है, और जब भी जो इसका एयर सस्पेंशन है वो भी परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो अभी हमने इसको ऑफ रोड पे सिलेक्ट किया हुआ है। ओके, तो अभी लेते हैं इस कार की एक छोटी सी टेस्ट ड्राइव। ये लगा हुआ है आपके में, बढ़िया। तो इस कार पे जो मेन प्रॉब्लम थी वो थी सस्पेंशन नॉइज की, यानी कि वो लेफ्ट साइड से जो आवाज आती थी सस्पेंशन से, आपने देखा था वो प्रॉब्लम को। जो इसका शॉक एब्जॉर्बर था उसकी जो फ्लेंस थी वो इसके ड्राइव एक्सल से टच हो रहा था, उसकी वजह से जो नॉइज आ रही थी, काफी एक हमिंग साउंड बन रही थी इस कार के अंदर, वो अभी बिल्कुल बंद हो चुकी है। तो अभी कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कार के अंदर, और कोई वार्निंग लाइट भी नहीं है। तो इस कार में हमने किया था इसका शॉक एब्जॉर्बर खोल के इसकी कपलिंग फ्लेंज को रिपेयर, यानी कि जो बैंड हो गया तो उसको सही किया था। ओके, तो ये कार थी ऑडी Q7, और इस कार में जो भी प्रॉब्लम थी वो हमने आपको एक छोटे से वीडियो में हमने आपको दिखाया हुआ है, क्या क्या इसमें हमने इसको सॉल्व किया हुआ है। तो उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आप हमारे इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को फॉलो कीजिए, अगर आप हमारे इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ कर दीजिए इस वीडियो को लाइक शेयर। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए मनीष कार टेक्नोलॉजी।